मित्रों, महाकवि सुशील राकेश समग्र काव्य खंड 1 से मैं कविताओं का पाठ कर रहा हूँ, जिसके संपादक डॉक्टर प्रवीण कुमार शर्मा हैं और इसका प्रकाशन रवीना प्रकाशन दिल्ली ने किया है। मैं जिस कविता को पढ़ने जा रहा हूँ ये मेरी बहुत अच्छी अपनी डिश में कविता है और इस कविता में एक छोटी सी कहानी भी जुड़ी हुई है कि मेरी कविता थी गति दिशा रमुआ मल्लाह करके। इस कविता को मैंने धर्मों में डॉक्टर धर्मवीर भारती जी को भेजा था प्रकाशित होने के लिए। उन्होंने पढ़ने के बाद उसमें मुझे लिखा कि इस कविता की कुछ पंक्तियाँ हटा दी जाएं तो मैं कविता छाप सकता हूँ। तो मैंने उनसे लिखा कि इसकी कविता की आत्मा न मरे ऐसा अंश निकालिएगा जिससे कविता दिखाई पड़े। फिर उन्होंने इस कविता को नहीं छापा। कुछ दिन मैंने इंतज़ार किया तो मैं समझ गया कि गति दिशा और रमुआ मल्लाह कविता नहीं छपेगी। और वो कविता बाद में मुजफ्फरपुर से निकलने वाली पत्रिका आईना, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह संपादक थे, उन्होंने उसको फिर छापा था। तो मैंने फिर सोचा कि बच्चों पर कुछ कविताएं दी जाएं। तो मैंने बच्चे समुद्र हैं करके शीर्षक से मैंने एक कविता लिखी और उनको भेजी भारती जी को। भारती जी ने उसे बाल दिवस विशेषांक में फिर उसको छापा और बहुत अच्छे ढंग से प्रकाशित किया, जिसे मैं बड़ा आनंदित हुआ कि कवि को कितना प्रोत्साहन डॉक्टर धर्मवीर भारती देते हैं। इसका अंदाज़ा भी मन ही लगा सकता है और कोई नहीं लगा सकता। आइए उसी कविता का वाचन कर रहा हूँ जो धर्मयुग में के बाल दिवस विशेषांक में छपी थी कविता, बच्चे समुद्र हैं। ये मेरी बड़ी प्रसिद्ध कविता है। बच्चे मेरे आसपास घूमते प्रतिध्वनियों के रूपक समुद्र हैं और जिनमें तमाम शीतलता चांदनी फेनिल प्रकाश बिन सब कुछ भरा रहता है। वो भरन झिलमिल झिलमिल ढिलती डुलती खुटुट बुरुट करते सारे क्षितिज में एक संगीत खड़ा कर देते हैं। बच्चे मेरे आसपास घूमते प्रतिध्वनियों के रूपक समुद्र हैं। देखिए फिर से मैं इसको पढ़ रहा हूँ। बच्चे मेरे आसपास घूमते प्रतिध्वनियों के रूपक समुद्र हैं और जिनमें तमाम शीतलता चांदनी फेलिन प्रकाश बिन सब कुछ भरा रहता है। वो भरन झिलमिल झिलमिल ढिलती डुलती खुटुट पुटुट करते सारे क्षितिज में एक संगीत खड़ा कर देते हैं। बच्चे मेरे आसपास घूमते प्रतिध्वनियों के रूपक समुद्र हैं। आगे देखिए, मैंने एक प्रतीक पकड़ने की कोशिश की है। तुम्हें नहीं ज्ञात कि गंदे कपड़ों वाली बिटिया बतख को पकड़ते हुए कभी आर्त नहीं हुई। तुम्हें नहीं ज्ञात कि गंदे कपड़ों वाली बिटिया बतख को पकड़ते हुए कभी आर्त नहीं हुई। मेरी आंसुओं के गीले तारों को कसा है और उठाया है एक एक स्वर, जिसमें पगडंडी पर सब कुछ वर्षामय हो जाता है। प्रतिदिन कनेर के पीले फूलों को एक एक कर उठाती है और उन्हें गिनती नहीं जानती, बहुत छोटी है। प्रतिदिन कनेर के पीले फूलों को एक एक कर उठाती है और उन्हें गिन कर टोकरी में भरकर पिघल उठती है साफ। जल की बूंदें आच्छादित होने के कारण एक कथा रचती हैं। केंचुओं द्वारा मेघाकृत में बूंद बूंद निकाली मिट्टी के रूप को बटोर कर खिलखिलाते हुए मुझे प्रस्तुत करती है। तो मैं पाता हूँ कि बराबर एक हंसता हुआ गाँव मुझमें बसा है। देखिए, इस बिटिया की जो कार्य प्रणाली है उस पर मैंने लिखा है, जिसमें पगडंडी पर सब कुछ वर्षामय हो जाता है। प्रतिदिन कनेर के पीले फूलों को एक एक कर उठाती है और उन्हें गिन कर टोकरी में भरकर पिघल उठती है साफ। जल की बूंदें आच्छादित होने को एक कथा रचती हैं। केंचुओं द्वारा मेघाकृत में बूंद बूंद निकाली मिट्टी के रूप में वह बटोर कर खिलखिलाते हुए मुझ में प्रस्तुत करती है। तो मैं पाता हूँ कि बराबर एक हंसता हुआ गाँव मुझ में बसा है। गाँव वाली बिटिया में वर्षा से सिंची हुई पृथ्वी की सोहनी गंध है। गाँव वाली बिटिया में वर्षा से सिंची हुई पृथ्वी की वह सोधी गंध, जुगनुओं की पांति की चमक उसकी दतुली में भरी रहती है। तुम्हें शायद कोफ्त हो उस छोटी सी बिटिया की दृष्टि बिजली की सी चमक तेज खूब लपलपाती है। देखिए उसका वर्णन। गाँव वाली बिटिया में वर्षा से सिंची हुई पृथ्वी की वह सोधी गंध, जुगनुओं की पांति की चमक उसकी दंतुली में भरी रहती है। तुम्हें शायद कोफ्त हो उस छोटी सी बिटिया की दृष्टि बिजली की चमक सी तेज क्रूर लपलपाती है। चलते चलते उसके छोटे छोटे पैरों की लपलप नाखूनों में उतर आता है खून।
बर्दाश्त नहीं कर पाओगे जब मेरी आंसुओं से आंख रुंध जाती है, पानी आनंद व उमड़ पड़ता है। घर की टूटी दीवार वाले आंगन के ढूंढ पर उसकी बकरी खड़ी है, वहीं है बतखों का एक बड़ा उस बाड़े में रहती है। श्वेत बतख को घुंघरू पहना दिए है, छोटे छोटे नन्हे हाथों से ताली पीट पीट कर बतख को हुस्काती है। बतख दौड़ती है, मधुर झनकार के स्वर में किलकारी भर खुद नाच उठती है। देखिए कितना सुंदर है। चलते चलते उसके छोटे छोटे पैरों की लपलप नाखूनों में उतर आता है खून। बर्दाश्त नहीं कर पाओगे जब मेरी आंसुओं से आंख रुंध जाती है, पानी आनंदवश उमड़ पड़ता है। घर की टूटी दीवार वाले आंगन के चूहों पर उसकी बकरी खड़ी है, वहीं है बतखों का एक बाड़ा, उस बाड़े में रहती है। श्वेत बतख को घुंघरू पहना दिए है, छोटे छोटे नन्हे हाथों से ताली पीट पीट कर बतख को हुस्काती है। बतख दौड़ती है, मधुर झनकार के स्वर से किलकारियाँ भर खुद नाच उठती है। जर्जर माँ ने मन मोह लेती है, जर्जर माँ के मन को मोह लेती है। माँ अपनी गरीबी को भूल जाती है क्योंकि बिटिया में जय यज्ञ होने लगता है। देखिए माँ के अंदर कितना भाव जो है उत्पन्न होता है कि वो जय यज्ञ की तरह लगता है। जर्जर माँ के मन में मोह हो लेती है। माँ अपनी गरीबी को भूल जाती है क्योंकि बिटिया में जय यज्ञ होने लगता है। घोड़े जयश्री के लिए सजने लगते हैं, झांझिया झांझुड़ी कपकमाने लगता है और बच्चे यहीं पर प्रत्याशा बनते हैं। लौटा हुआ उजाला जंगली वृक्षों पर छा जाता है। बच्चे माँ के लिए वन पांशुल तो होते ही हैं और स्तुति प्रतिबंध के शब्द भी हैं। इसको मैं फिर से पढ़ रहा हूँ, देखिए कोशिश करिए। बहुत अच्छा चित्रण इसमें आया है। जर्जर माँ ने मन मोह लेती है, अब माँ अपनी गरीबी को भूल जाती है क्योंकि बिटिया में जय यज्ञ होने लगता है। घोड़े जयश्री के लिए बच सजने लगते हैं, झांझिया झांझुड़ी कपकपाने लगता है और बच्चे यहीं पर प्रत्याशय बनते हैं और लौटा हुआ उजाला जंगली वृक्षों पर छा जाता है। बच्चे माँ के लिए वन पांशुल तो होते ही हैं और स्तुति प्रतिबंध के लिए शब्द भी हैं। पराजित मेरे बौने व्यक्तित्व पर एक शांति और युद्ध वाला अद्भुत सुख गाता है। पराजित मेरे बौने व्यक्तित्व पर एक शांति और युद्ध वाला अद्भुत सुख गाता है और जीवन कभी थकता है, कभी लंका बनकर प्रताड़ित करता है। किंतु बिटिया जब मेरे सन्नाटे के समीप घूमती है, कनेर के फूल, केचुए की प्रतिवादित मिट्टी, हरी घास का खोपड़, बेहिया का फूल, धूल भरी हथेली, पसीना भरा चिपचिपाता हाथ, सब कुछ तो स्वर्ग बन जाता है, सब कुछ तो स्वर्ग बन जाता है। देखिए ये अंतिम रूप है इस कविता का। पराजित मेरे बौने व्यक्तित्व पर एक शांति और युद्ध वाला धूल सुख गाता है और जीवन कभी थकता है, कभी लंका बनकर प्रताड़ित करता है। किंतु बिटिया जब मेरे सन्नाटे के समीप घूमती है, कनेर का फूल, केचुए की प्रतिवादित मिट्टी, हरी घास का खोपड़, बेहिया के फूल, धूल भरी हथेली, पसीना भरा चिपचिपाता हाथ, सब कुछ तो स्वर्ग बन जाता है। बिटिया अगम्य विश्वास है, बिटिया अगम्य विश्वास है, स्वप्न भरी आँखों की विभव है, शपथ है, सुगंध है। बच्चे मेरे आसपास घूमते रूपक समुद्र हैं। देखिए फिर से अंतिम पैराग्राफ है ये। बिटिया अगम्य विश्वास है, स्वप्न भरी आँखों की वह विभव है, शपथ है, सुगंध है। बच्चे मेरे आसपास घूमते प्रतिध्वनियों के रूपक समुद्र हैं, प्रतिध्वनियों के रूपक समुद्र हैं।